हेलो जी और अस्सलाम वालेकुम। तो भाईजान भाइयों और बहनों, सीन ये है कि मैं अजमान में आया हूँ और अजमान की पहली बारिश इस सीज़न की। और ऐसा हो नहीं सकता भाई नहाए ना, बारिश में आया तो भाई बारिश फुल सीन ऑन है, बहुत तेज़ बारिश है। जस्ट बाहर निकला हूँ मैं और पूरी शर्ट गीली हो गई, इसलिए अभी मैं अंडर द रूफ हूँ ताकि थोड़ी सी वीडियो बना सकूँ मैं। और पीछे आप लोग देख होंगे थंडर लाइटनिंग कितनी है और बारिश भी बहुत तेज़ है। सब भीगा भाई है, स्टिल बारिश हो रही है। मैं वापस अंदर आ जाता हूँ तो फुल सीन ऑन है अजमान का। मस्त। शायद अब टेम्परेचर थोड़ा नीचे आएगा और होपफुली आए भी, और आ गया तो बहुत अच्छा होगा। तो थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।